गाइस आज की वीडियो में आपको सबसे पहले लेना है एक एलोवेरा और एलोवेरा के साथ लेना है आपको उसे मिक्सी में पीसने के बाद कुछ एक अंडा और अंडे को अच्छे से निकाल के सिर्फ उसके वाइट वाले पार्ट को येलो वाले पार्ट को हटा करके आपको पूरा एक साथ मिक्स करना है एक बाउल में। सारा बाउल करने के बाद अब आपको जब अच्छे से मिक्स हो जाए ये पूरा मिक्सी में तो इसके बाद आपको इसमें डालना है 1 चम्मच सिर्फ जो है नींबू का रस। तो फिर मैं इसमें डाल रही हूँ अब नींबू का रस। और जब प्यारा सा एक मेरा प्यारा सा पेस्ट बन जाए, एक अच्छा सा सॉल्यूशन बन जाए तो मैं बालों पे अच्छे से लगानी हूँ इसे ताकि मेरे बाल अच्छे से हो जाएं और मेरे बालों से जितना भी ज़्यादा डैंड्रफ है ये सारा का सारा डैंड्रफ हट जाए और मेरे बाल हो जाएं दोबारा शाइन से।